मेरा नाम है हमाद और मैं निकला हूँ सियालकोट का फूड एक्सप्लोर करने। ये डे है 4 जिसमें मैं जा रहा हूँ बॉस्को पिज्जा पर, क्योंकि मैंने बहुत ही ज्यादा हाइप सुनी है इनकी लोडेड फ्राइज। इंटर होता ही मुझे देखने को मिली इनकी कूल इन्वायरमेंट और ये प्ले एरिया। तो मैं सीधा इंटर हो गया इनके किचन में, जहाँ पर मेकिंग के सीन फुली ऑन थे। मेकिंग स्टार्ट होती है बोल में फ्राइज ऐड करने से। चिकन और वेजिस को किया जाता है क्रश, उसे ऐड किया जाता है फ्राइज के ऊपर और दोबारा से एक फ्राइज की लेयर लगाई जाती है। उसे बेक करने के लिए ओवन में रख दिया जाता है। बेक होने के बाद उसके ऊपर लगाई जाती है बारबेक्यू सॉस, गार्लिक सॉस एंड स्पाइसी चिपोटले सॉस। उसके बाद उसे टेबल पर सर्व कर दिया जाता है। चलिए इसे टेस्ट करते हैं और आप लोगों का इसका रिव्यू देते हैं। तो जैसे ही मैंने इसे टेस्ट किया तो इसका टेस्ट बहुत ही आला किस्म का था, क्योंकि इसमें यूज की गई सॉस बहुत ही आला किस्म की थी। तो मेरी तरफ से आप लोगों को फुली रिकमेंडेड है।